नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टडी विद कुलदीप में। आज हम बात करने वाले हैं राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी एग्ज़ाम 2023 के बारे में। जी हाँ दोस्तों, एलडीसी एग्ज़ाम 2023 के बारे में जिन अभ्यर्थियों ने 12 मार्च और 19 मार्च 2023 को जो एग्ज़ाम दिया था एलडीसी का और उनकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ, इस एक्सपेक्टेड कट ऑफ के अंदर अगर उनके क्वेश्चन सही हो रहे हैं तो उन साथियों के लिए बहुत ही शानदार ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। आगामी 5 से 7 मिनट तक उनके मन में जितने भी क्वेश्चंस पुटअप हो रहे हैं उन सभी क्वेश्चन का जवाब मैं लेकर आया हूँ इस वीडियो में। ठीक है साथियों, तो सबसे पहले आप देखिए एक्सपेक्टेड कट ऑफ को। अगर आपके इतने मार्क्स बने हुए हैं, अगर आप जनरल कैटेगरी में और आपके 100 क्वेश्चन सही हैं, आप ओबीसी में हैं और आपके 98 क्वेश्चन सही हैं, ईडब्ल्यूएस में 95, एमबीसी में 90 क्वेश्चन, एससी में 88 क्वेश्चन और एसटी में 85 क्वेश्चन अगर आपके सही हो रहे हैं तो आपके लिए वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। ठीक है साथियों, तो आगे देखिए, ये है 5 प्रश्न। तो इन 5 प्रश्नों को एक एक करके हम सारे प्रश्नों की चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले प्रश्न है हमारा, टाइपिंग करें या ना करें। तो अगर आप इससे स्कोर में हैं और आप सोच रहे हैं कि टाइपिंग करें या ना करें, तो आपको अच्छी तरह मन बना लेना है कि टाइपिंग करनी है और आज से ही टाइपिंग करनी है। ठीक है साथियों, तो आज आप से ही टाइपिंग स्टार्ट कर सकते हैं। आगे हम बताएंगे कैसे टाइपिंग स्टार्ट कर सकते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन है, मेरे तो कम प्रश्न सही हैं तो मैं टाइपिंग करूँ नहीं। जैसे कोई एसटी का अभ्यर्थी या एससी का अभ्यर्थी 70 क्वेश्चन ही सही है तो आप निश्चिंत रहिए, टाइपिंग नहीं करनी है आपको, क्योंकि इतने कम प्रश्न से काम नहीं चलने वाला। अगर मान के चलिए अगर एसटी में है और 85 क्वेश्चन सही है और 85 भी जाती है, तभी आपको पता है कि एसटी के ऐसे कई अभ्यर्थी होंगे जो 80-90 क्वेश्चन लेके बैठे हुए होंगे और वो टाइपिंग भी लगभग आपकी जैसी बराबर करेंगे, तो आपका समय व्यर्थ चला जाएगा उस स्थिति में। तो अगर आपके कम ही प्रश्न सही है, ज़्यादा ही कम, तो आपको नहीं करनी है। थर्ड प्रश्न है, टाइपिंग सेंटर ज्वाइन करे क्या। अर्थात कोई अभ्यर्थी वो ईडब्ल्यूएस का है, ओबीसी का, और उसके तो 100 क्वेश्चन सही हैं, तो वो टाइपिंग सेंटर ज्वाइन करे या घर पे ही टाइपिंग करे। तो अभी रिजल्ट आने में लगभग टाइम है 20 से 25 अप्रैल तक रिजल्ट आने की संभावना है। तब तक आपको क्या करना है, चुपचाप नहीं बैठे रहना है, घर पे ही टाइपिंग स्टार्ट करनी है। जी हाँ दोस्तों, घर पे ही टाइपिंग स्टार्ट करनी है। तो आप कैसे करेंगे घर पे टाइपिंग, मैं बताने वाला हूँ, बने रहिए हमारे साथ। अगला प्रश्न है क्वेश्चन 4 प्रश्न, घर बैठे टाइपिंग कैसे करें। यह सबसे शानदार प्रश्न है, घर बैठे टाइपिंग कैसे करें। तो मैं बताने वाला हूँ मैं खुद घर बैठे टाइपिंग कैसे कर रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, मेरा नाम है कुलदीप और मेरे खुद के 110 प्रश्न सही है। कितने साथियों, 110 प्रश्न सही है और मैं घर बैठे ही टाइपिंग कर रहा हूँ। ठीक है, और मेरी टाइपिंग स्पीड की अगर मैं बात करूँ तो अभी मैंने इंग्लिश की स्टार्ट की है और इंग्लिश के मेरे आ जाते हैं 30 वर्ड पर मिनट, WPM। ठीक है साथियों, 30 वर्ड में 1 मिनट में लिख देता हूँ। अभी मैंने हिंदी की स्टार्ट नहीं की, लेकिन मुझे हिंदी की भी आती है। ठीक है साथियों, अभी मैंने हिंदी की स्टार्ट नहीं की, लेकिन मुझे हिंदी की भी टाइपिंग अच्छे से आती है, क्योंकि मैंने जब 2022 में एग्ज़ाम दिया था तो उस समय मेरे बहुत अच्छे प्रश्न सही थे, 107 थे उस समय मेरे प्रश्न सही, और मैंने टाइपिंग इंग्लिश और हिंदी घर बैठे की थी। कैसे की थी मैं बताता हूँ आपको। यह है मेरे पास एक कीबोर्ड, इसको मैंने 2022 की जो एलडीसी दी थी उसी समय खरीद लिया था और घर बैठे मैंने इससे टाइपिंग स्टार्ट कर दी थी। यह है एक OTG, इस OTG को आपको खरीदना है, जहाँ पर आपको एक कीबोर्ड मिलेगा। एक कीबोर्ड आपको किसी भी कंप्यूटर शॉप पे मिल जाएगा, जो कंप्यूटर सेल करता है उसकी दुकान पर आसानी से मिल जाएगा। तो आपको एक OTG और एक कीबोर्ड 200 से 250 रुपये आपको ये आसानी से मिल जाएगा। तो सर हमने कीबोर्ड तो खरीद लिया, लेकिन करें कैसे। तो एक ऐप आता है, मैं उस ऐप का नाम बता रहा हूँ आपको, बहुत ही शानदार ऐप है, बिना पे किए, अर्थात कोई पे नहीं करना है, बिल्कुल फ्री में वो ऐप आपको मिल जाएगा। उस ऐप का नाम बता रहा हूँ मैं आपको, ऐप का नाम है टाइपिंग बाबा। क्या नाम है दोस्तों, टाइपिंग बाबा। ये टाइपिंग बाबा आपको प्ले स्टोर से मिल जाएगा। कहाँ से मिल जाएगा, प्ले स्टोर से। प्ले स्टोर से आपको ये टाइपिंग बाबा ऐप डाउनलोड करना है। ऐप डाउनलोड करके आपको कीबोर्ड्स को कनेक्ट कर देना है और फिर उसके अंदर सब कुछ होगा जाएगा। मैं आपको बता रहा हूँ, मोबाइल में मैंने भी कर रखा है। 1 मिनट मोबाइल देना, ये मोबाइल। ठीक है साथियों, तो ये है एक ऐप, ये आप प्ले स्टोर पर जाना है। प्ले स्टोर पर जाने के बाद में ये देखिए आप। ठीक है साथियों, ये टाइपिंग बाबा ऐप है, ये टाइपिंग बाबा ऐप मैंने खोल लिया। ठीक है साथियों, ये टाइपिंग बाबा ऐप है। ये यहाँ इंग्लिश टाइपिंग, हिंदी टाइपिंग, टाइपिंग प्रैक्टिस, टेक्स्ट एडिटर, टेक्स्ट हिस्ट्री, टाइपिंग टेस्ट, यहाँ जा सकते हैं आप टाइपिंग टेस्ट में। ये देखें, आपसे आप टाइपिंग बना सकते हैं, 2 मिनट ही कर सकते हैं, 5 मिनट ही कर सकते हैं, 10 मिनट की भी टाइपिंग कर सकते हैं आप। ये वर्ड है अलग अलग, कोई सा पैराग्राफ आप लिख सकते हैं, इतने सारे वर्ड है। ठीक है साथियों,
ये टाइपिंग हिस्ट्री, कितनी आपकी हिस्ट्री, किस समय आपने कैसी टाइपिंग की, तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं दोस्तों। तो आपको ये ऐप डाउनलोड करना है और घर बैठे ही टाइपिंग करनी है। ठीक है साथियों, सबसे लास्ट वाला प्रश्न की बात करते हैं। 5वां प्रश्न है, घर बैठे टाइपिंग करने से टाइपिंग टेस्ट पास हो जाएगा क्या? बिल्कुल दोस्तों, यही क्वेश्चन मेरे माइंड में भी आया था जब 2022 में मेरा सिलेक्शन हुआ था और मैं घर पे टाइपिंग करने लग गया था और 25 से 30 आसानी से मेरी 1 महीने में आने लगी थी। ठीक है साथियों, लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि घर पे कंप्लीट हो जाएगा सब काम, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों। आपको टाइपिंग सेंटर तो ज्वाइन करना ही है। जी हाँ दोस्तों, टाइपिंग सेंटर आपको ज्वाइन करना ही है। उसमें क्या होगा कि उसमें एक एफिशिएंसी टेस्ट भी होता है 50 मार्क का। क्या होता है? एफिशिएंसी। ठीक है, एक एफिशिएंसी टेस्ट भी होता है 50 नंबर का। हिंदी इंग्लिश टाइपिंग तो आप कर लेंगे, लेकिन एफिशिएंसी भी बहुत जरूरी है, क्योंकि 25 नंबर की हिंदी टाइपिंग, 25 नंबर की इंग्लिश टाइपिंग और 50 नंबर की एफिशिएंसी। तो एफिशिएंसी बहुत जरूरी है। और एक सेंटर ज्वाइन करने से आपको एक माहौल मिलेगा, वहाँ आपको अन्य कई अभ्यर्थी मिलेंगे जो LDC के होंगे, जिनका एक रिटन एग्जाम क्लियर हुआ होगा। उनके साथ आप बातचीत करेंगे, उनके वातावरण रहेंगे, आपके सहपाठी, आपके साथी की कितनी स्पीड आ रही है, आपकी कितनी स्पीड आ रही है, वह सब चीज़ें मायने रखते हैं दोस्तों। तो आपको इस लास्ट वाला प्रश्न बहुत ध्यान रखना है। टाइपिंग सेंटर ज्वाइन करना है जैसे ही 20 या 22 अप्रैल खींच के मानिए, आप 30 मतलब अप्रैल महीने में तो आसानी से रिजल्ट आ जाएगा। संभावना है 25 अप्रैल के बाद रिजल्ट डिक्लेयर कर देगा कोर्ट। तो जैसे रिजल्ट आएगा, अगर आप सेफ स्कोर में आ गए, आप कट ऑफ के अंदर आ गए, तो आपको एक भी देरी किए बिना सीधा अपने नज़दीकी टाइपिंग सेंटर पे जाना है और नियमित रूप से टाइपिंग स्टार्ट करनी है। ठीक है साथियों, तो ये थी हमारी पूरी वीडियो, पूरे के पूरे 5 प्रश्न जो आप कई टाइम से परेशान हो रहे थे। तो ऐसी की पूरी बातें ध्यान रखनी है और बिल्कुल अपनी टाइपिंग को स्टार्ट करनी है। ठीक है साथियों, तो ये थी हमारी वीडियो। कैसी लगी आपको वीडियो? अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू साथियों।